मेरी बालकनी मैटरनिटी होम बन चुकी है। एक के बाद एक गमला इस तरह से एंगेज होता जा रहा है। एक बार ये बच्चे बड़े हो चुके हैं और जैसे कि मैं दाना देती हूँ, पानी देती हूँ, तो फिर इनको घोंसला भी यहीं बनाना है। कहते हैं ना कि उँगली दो तो पूरा हाथ पकड़ने की कोशिश करते हैं। ये कहावत यहाँ पर बिल्कुल सही साबित होती है कि यहीं खाना खाना है और फिर इनको यहीं पर घर भी बनाना है। ये देखिए, एक गमला अभी बच्चे बड़े नहीं हो पाए हैं और ये दूसरा गमला लेने की तैयारी में है। इतना पास से भी आओ, इनको इतने फ्रेंडली हो गए हैं कि इनको इतना पास से भी भगाओ ना तब भी नहीं भागते हैं और इनको कोई भी डर नहीं है कि कोई बालकनी में आया है, मेरे पास खड़ा है तो इनको हट जाएंगे। लेकिन चलो, अब फिर दया भी लगती है कि अब बैठ गए हैं तो क्या ही किया जाए।